नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अनिल है। अनिल थे दोस्तों, वीडियो में आपको दिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों मुझे एजियो द्वारा मुझे इतना बड़ा जो कि मुझे पार्सल है, जो कि मुझे रिसीव हुआ इतना बड़ा मुझे पार्सल है, जो कि इसमें 2 बैग है। तो कि मैंने इसमें जैसे कि 1000 का है, लेकिन इसको 150 रुपये मैंने इसको बाकी आऊँ 149 रुपये में इसको बाकी आऊँ, जो कि इससे पहले जो लूट आई थी, जो कि आपको पता ही जो लूट आई थी, मैंने इसका अपडेट मैंने अपने टेलीग्राम पर दिया था। जैसे कि दोस्तों वहाँ पे आपको पर रेफर आपको 100 रुपये मिलता है, जो कि 100 कॉइन मिलती है। किया था वहाँ पे मुझे 850 पॉइंट मिल चुका था, 850 पॉइंट मिला था। और जो कि AK80 जो प्रोमो कोड है उसको लगा कर मैंने इसको बहुत ही सस्ते में बाकी हूँ। इसको मैं बताऊँगा, लेकिन से जियो अपना अकाउंट को लॉगिन कीजिएगा। लॉगिन करने के बाद वहाँ फिर आप जाकर देखिएगा वहाँ पे आपके पास कितना पॉइंट पड़ा हुआ है। जैसे कि मेरे केस में मुझे 850 पॉइंट था, बहुत लोग 1800 तक पॉइंट थे वहाँ पे, जो कि पॉइंट मिलता है, जो कि जियो पॉइंट, जो कि जियो पॉइंट का 1 पॉइंट का मिलता है आपको 1 रुपये, जो कि आपको पर रेफर 100 पॉइंट मिल रहा है। जैसे अगर आप एक भी रेफर करेंगे 100 पॉइंट मिलेगा, आप 100 रुपये का शॉपिंग फ्री में कर पाएंगे। तो अगर आपके पास जियो का अकाउंट नहीं है तो आपको डिस्क्रिप्शन या में लिंक मिलेगा, आप जाकर वहाँ से रेफर द्वारा, मेरे रेफर द्वारा अगर आप उसको ओपन करें किसी भी रेफर से, लेकिन अगर आप हमारे रेफर डालेंगे तो कुछ हमारे भी चैनल का भी हेल्प हो जाए, वीडियो आगे भी आएगी कुछ प्रोडक्ट का। तो आप जाकर डिस्क्रिप्शन एरिया में अगर आपके पास अकाउंट है तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, आप जाकर वहाँ से हमारे रेफर को यूज़ कर लीजिएगा। आपको 100 पॉइंट मिल जाएगा, जो कि 100 रुपये आपको मिल जाएगा। फिर उसके बाद आपको और भी रेफर करके आप 10 बार रेफर कर देगा। उसके बाद आपको जब रेफर काउंट हो जाएगा आप इसके बाद से फ्री शॉपिंग कर पाएंगे। तो दोस्तों चलिए इसको ओपन करके देखते हैं किस बात से मिलता है। जो कि समझते हैं, जो कि मुझे जियो द्वारा जो कि इतना बड़ा जो कि पार्सल है मुझे रिसीव हुआ, तो प्राइस मैं आपको दिखाता हूँ। तो साइड जैसे आप देख सकते हैं, यहाँ पे अनिल लिखा हुआ है और यहाँ पे वाइट यहाँ पर डेस्क मैंने ऐड कर दिया। यहाँ तक कुरियर जो कि कोम द्वारा मुझे रिसीव हुआ है, लेकिन यहाँ पे कलेक्ट 0, जो कि दोस्तों 850 पॉइंट थे, उसको यूज़ करके 1000 का था। 150 रुपये मैंने इसको अपने वॉलेट से मतलब जैसे पे किया हूँ। 150 रुपये में जो इतना बड़ा मुझे पार्सल रिसीव हुआ था, दोस्तों इसको चल दिए ओपन करके देखते हैं किस तरह में मिलता है। और दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन लिंक मिलेगा, आप जरूर से जो कि डिस्क्रिप्शन में लिंक है उससे आप जरूर से इसको साइनअप कर लीजिएगा। अगर आपके पास अकाउंट नहीं है तो, और है तो आप पहले से तब इसको लॉगिन करके देखिएगा, क्या पता आप में कुछ पॉइंट आपको क्रेडिट हुआ और क्रेडिट हो तो आप नीचे कौन बताना और आप उससे शॉपिंग कर पाएंगे। इस पास हमारी तरफ बहुत ही चीप क्वालिटी में। तो इसके अंदर देख लिए, जो कि इसके अंदर बैग मिलते हैं, जिसको निकालते हैं दोनों बैग को बाहर, देखते हैं कैसे बैग है। तो ये देख लीजिए पूमा का बैग है, यहाँ पे दिया गया पूमा। फिर दोस्तों इसके बाद दूसरा दोनों बैग को निकाल लेते हैं बाहर, फिर उसके बाद देखते हैं दोनों में किस पास मिलता है। जो कि पूमा का बैग है, दोस्तों देख लीजिए दोनों बैग हैं, इस पास से मिलते हैं। तो भैया इसको थोड़ा सा कैमरे को ऊपर कर लेते हैं। तो जो सब इसमें इस पास से बैग मिलता है, जो कि पूमा का है। इसको सबसे पहले इसका चैन को ओपन करके देखते हैं क्वालिटी। तो भैया चैन की क्वालिटी तो ठीक है, ये देख लीजिए छोटा सा है। फिर इसके बाद देख लीजिए बच्चों के लिए काम में आएगा, छोटा सा है कैरी करने के लिए। देख लीजिए दोस्तों इसके अंदर भी देख लीजिए इस प्रकार मिलते हैं। तो एक थोड़ा सही बैग है, सामान वामान आप मतलब इसमें सामान बहुत ज़्यादा ही आएगा, जो कि बैग है। तो पीछे साइज़ भी है इस प्रकार से दिया गया है, अच्छी क्वालिटी का है। जो प्राइस होती हैं उसमें तो अच्छा है। 12 मिनट के देखिए यहाँ पे सबको दिया गया है। देख लीजिए 2299 रुपये इसकी प्राइस लिखी गई है, जो कि ये अच्छा ही बैग है। इस प्राइस में तो अच्छा ही है, अब क्या ही लेंगे। अच्छी तरीका का बैग, इसमें जैसे सामान वहाँ रख देंगे कि बहुत ज़्यादा ये बड़ा हो जाएगा बैग। प्राइस सेम ही बैग दोनों हैं, और बस कलर चेंज है, तो अच्छा ही है। पूमा का है, यहाँ पे पता नहीं पूमा तो मुझे नहीं लग रहा है कि रहेगा, टिकेगा, वो मतलब गायब हो जाएगा, जो कि ये लगा है। दोस्तों जो कि ये लग रहा है अच्छा पूमा का ही है। इसका क्वालिटी एक अच्छा, इनकी क्वालिटी भी ठीक ठाक लग रही है, जो कि है देख लीजिए। इससे मतलब इसकी क्वालिटी अच्छा नहीं है, लेकिन जो ये बैग है इसकी क्वालिटी बहुत ही ज़बरदस्त मिल रही है, जो कि आप देख सकते हैं। एक पूमा का जो ये पूमा का ब्रांडिंग ये हटेगा नहीं, क्योंकि ये लिखा हुआ है और ये इस पर प्रिंट मारा गया था, ये हट जाएगा लेकिन ये नहीं हटेगा। तो ये 2 बैग थे आए थे आज जियो से, मुझे इसी को दिखाना था। अगर उसका कमेंट वीडियो पसंद वीडियो लाइक शेयर, ये चैनल को सब्सक्राइब करके और नीचे क्लिक करना। आप डिस्क्रिप्शन नहीं मिलेगा जियो एप्लीकेशन का, जाकर वहाँ जरूर से जियो एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा। तो आज का वीडियो देखने के लिए आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद।